चलो दोस्तों, देखते हैं आखिर किस देश का टेप सबसे मजबूत है। तो सबसे पहले यह पागल लड़का अमेरिका का टेप लेकर उसका ट्रम्पलिंग बनाकर जैसे ही उस पर जंप करता है, अमेरिका का टेप ज्यादा देर तक नहीं टिक पाता और यही दम तोड़ देता है। तो अब बारी आती है पाकिस्तान की टेप की। तो ये पागल लड़का जैसे ही पाकिस्तान की टेप की ट्रैम्पलिंग बनाकर जैसे ही उस पर जंप करता है, तो पाकिस्तान की टेप की धज्जियां उड़ जाती। और अब बारी आती है हमारे देश इंडिया की टेप। लेकिन उसे देखने से पहले बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगा, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटा, जाते जाते कमेंट में हर हर महादेव लिख दो। और ये क्या, इंडिया का टेप तो सबसे ज्यादा मजबूत है।